देख रहे हैं नेटवर्क 33 राजकुमार के साथ। तो चलिए बढ़ते हैं आज की कहानी की ओर। दोस्तों, ये घटना उस वक्त की है जब मैं एक गत्ता फैक्ट्री में काम करता था और उस रात मेरी नाइट की शिफ्ट लगी हुई थी। फैक्ट्री में ज़्यादा कुछ लोग नहीं थे। उस वक्त सिर्फ मैं और कुछ गार्ड्स ही मौजूद थे। आधी रात का समय था, चारों तरफ सन्नाटा पसरा हुआ था और मशीनों की हल्की हल्की गूंज सुनाई दे रही थी। मैं अपनी जगह पर बैठा अपना काम ही कर रहा था कि तभी एक तेज चीख मेरे कानों में पड़ी। वो आवाज़ इतनी भयानक थी कि उस आवाज़ को सुनकर मेरे शरीर के रोंगटे तक खड़े हो गए। पहले तो मुझे लगा कि कोई मजाक कर रहा है, लेकिन जब दूसरी बार वही चीख गूंजी तो मैं बुरी तरह से घबरा गया और अपनी जगह से उठा। फिर मैं धीरे धीरे उस आवाज़ की दिशा में बढ़ा जहाँ से वो आवाज़ आई थी। फैक्ट्री के पिछले हिस्से की ओर जाते हुए मुझे एक अजीब सी ठंडक महसूस होने लगी, जबकि उस वक्त बाहर गर्मी थी। लेकिन जब मैं उस चीख वाली जगह पर पहुंचा तो मेरे तो होश ही उड़ गए। मेरा शरीर एकदम कपकपा गया। दरअसल मैंने देखा कि एक आकृति मशीन के पास खड़ी थी। उसकी आंखें खून जैसी लाल चमक रही थी और उसके लंबे बाल हवा में उड़ रहे थे, जबकि वहां हवा का एक झोंका भी नहीं था। ये देखते मेरे कदम जम से गए और मैं हिल भी नहीं पा रहा था। मैं डरा सहमा उस साए को ही देख रहा था कि तभी अचानक ही वो साया मेरी ओर बढ़ने लगा। वो काला साया जैसे ही मेरी ओर बढ़ा तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी सांसें रुक रही हैं। मेरे पैरों ने मानो जमीन पकड़ ली थी और मैं चाहकर भी हिल नहीं पा रहा था। उसकी वो लाल चमकती आंखें मुझे घूर रही थी और वो धीरे धीरे मेरे और भी करीब आते जा रहा था। फिर अचानक ही फैक्ट्री की लाइट टिमटिमाने लगी और मशीनें अपने आप बंद और चालू होने लगी। अभी ये सब हो ही रहा था कि तभी एक अजीब सी गहरी और गूंजती हुई हंसी पूरी फैक्ट्री में गूंज उठी, जिसे सुनकर मैं खौफजदा हो गया। लेकिन उसके बाद जैसे वो साया मेरे और करीब पहुंचा तो मैंने महसूस किया कि किसी ने मेरा गला कसकर पकड़ लिया हो। उस वक्त मैं चीखना तो चाहता था मगर मेरी आवाज़ निकल ही नहीं रही थी। तभी मुझे अचानक से एक जोरदार धक्का लगा और मैं मुंह के बल जमीन पर नीचे गिर पड़ा, जिस वजह से मुझे थोड़ी चोट आ गई। लेकिन जब मैंने ऊपर देखा तो अब वो साया हवा में उठा हुआ था और उसके मुंह से खून की बूंदें टपक रही थी। उसके मुंह से टपकता वो खून इतना बदबूदार था कि मेरे आसपास सड़न जैसी गंध फैल गई। पर अभी मैं अपने आप को किसी तरह से संभालने में लगा हुआ था कि तभी वो साया जोर से चीखा। आवाज से साफ जाहिर था कि वो किसी महिला की आत्मा थी जो बहुत ही ज्यादा गुस्से में थी। पर उस वक्त मैं जमीन पर पड़ा था, पसीने से तरबतर, और मेरी आंखें डर से फटी हुई थी। मेरी नजरें अब भी उस काले साए की ओर थी जो हवा में लहराते हुए मुझे घूर रही थी। उसकी लाल आंखें किसी दहकते अंगारे की तरह चमक रही थी और उसकी लंबी काली उंगलियां अब धीरे धीरे मेरी ओर बढ़ रही थी। पर मैं चाहकर भी हिल नहीं पा रहा था, मानो मेरा शरीर उस वक्त सुन्न पड़ गया हो। तभी एक बार फिर से अचानक ही वो साया जोर से चिल्लाया। उसकी आवाज़ इतनी भयानक थी कि पूरी फैक्ट्री की दीवारें कांपने लगी। मशीनें अपने आप ही चलने लगी और हवा में गत्ते के टुकड़े इधर उधर उड़ने लगे। ऐसा लग रहा था जैसे वहां कोई तूफान आ गया हो। लेकिन फिर जो हुआ वो मेरी रूह को कपकपा देने वाला था, क्योंकि वो साया अचानक ही कुछ पल के लिए वहां से गायब हो गया। पर इसके कुछ ही सेकंड के बाद मैंने महसूस किया कि कोई मेरे ठीक पीछे खड़ा है। अब ये देखकर मेरे शरीर में एक झुरझुरी सी दौड़ गई। फिर मैंने कांपते हुए धीरे धीरे अपनी गर्दन घुमाई और फिर जो मैंने देखा तो उसने मेरी रूह तक को जमा दिया। दरअसल वो साया अब मेरे बिल्कुल पीछे खड़ा था और उसके चेहरे पर एक भयानक कटी फटी मुस्कान थी और उसकी आंखों से एक काला धुआं निकल रहा था। और फिर वो धीमी आवाज में बोला, अब तुम नहीं बच सकते। दोस्तों, जैसे उसकी गहरी डरावनी आवाज मेरे कानों में पड़ी तो मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी सांसें रुकने लगी हैं और तो और जैसे कोई मुझे जिंदा दफन कर रहा हो। अब ये देखकर मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा और मुझे महसूस हुआ कि मेरा शरीर अब धीरे धीरे ठंडा हो रहा है, यानी कि अब मुझे कुछ हो रहा था। पर क्या, ये तो मैं समझ नहीं पा रहा था। मैं जोर से चिल्लाने की पूरी कोशिश कर रहा था
मगर मेरी आवाज़ को पता नहीं क्या हो गया था कि मैं कुछ बोल ही नहीं पा रहा था, जिससे मेरी आंखों से अब आंसू निकलने लगे थे, क्योंकि मुझे लगने लगा मैं और ज़्यादा समय तक जिंदा नहीं बच सकता, क्योंकि उस वक्त मेरी मदद करने वाला वहाँ पर कोई था ही नहीं, और साथ ही मेरे गले से आवाज़ भी नहीं निकल रही थी जिससे कि मैं चिल्ला सकूं। मैं अपनी किस्मत को कोसने लगा कि मैं उस चीख को सुनकर अकेला इस जगह पर कैसे आ गया। अगर मैं अकेला नहीं आता तो शायद मेरा ये हाल नहीं होता। दोस्तों, अभी मैं अपने आप को ही कोस रहा था कि तभी उस साये ने अपनी लंबी काली हड्डियां जैसी उंगलियां मेरे चेहरे की ओर बढ़ाई। उसका चेहरा पहले से भी ज़्यादा भयानक लग रहा था, मानो वो गुस्से से जल रहा हो। उसकी आंखों से अब काले आंसू बहने लगे थे, लेकिन वो आंसू जैसी ज़मीन पर गिरते तो वैसे ही वो गायब हो जाते। फिर अचानक उसने अपनी ऊंची भयानक आवाज़ में हंसना शुरू कर दिया। उसकी हंसी फैक्ट्री की दीवार से टकराकर चारों तरफ गूंजने लगी। ऐसा लग रहा था जैसे हजारों लोगों की चीखें एक साथ सुनाई दे रही हो। और फिर हंसते हुए उसने धीरे धीरे अपना चेहरा मेरे नज़दीक किया तो मुझे उसकी ठंडी बर्फ जैसी सांसें महसूस होने लगी, और उन्हीं ठंडी सांसों की लहर में मुझे एक आवाज़ सुनाई दी, अब तुम भी मेरे साथ रहोगे। अब ये सुनते मेरा पूरा शरीर सिंहर उठा, और तभी उसने कुछ ऐसा किया जिससे मेरी रूह तक कांप उठी। उसने अपनी लंबी उंगलियां मेरे सीने में घुसा दी, जिससे मैं एक पल के लिए दर्द से छटपटा गया। तभी मैंने महसूस किया कि मेरा खून अब जमने लगा है। ऐसा लग रहा था जैसे मेरी आत्मा मेरे शरीर से धीरे धीरे खींची जा रही हो। मेरी आंखों के आगे अंधेरा छाने लगा, जिस वजह से मेरी आंखें अब बंद होने वाली थी कि तभी वो साया अचानक ही जोर से घुर्राने लगा। उसकी भयानक लाल आंखें और भी ज़्यादा तेज चमकने लगी, और उसने अपनी लंबी काली नुकीली उंगलियां मेरी छाती में घुसा रखी थी। ऐसा लग रहा था जैसे मेरे शरीर से सारा खून निचोड़ा जा रहा हो, जिस वजह से मेरी सांसें रुकने लगी। फिर एक असहनीय जलन मेरे सीने में उठी, और ऐसा महसूस हुआ जैसे कोई गर्म लोहे की छड़ मेरे अंदर जल रही हो। मैं पूरी ताकत से चीखना चिल्लाना चाहता था, मगर मेरी आवाज़ निकल ही नहीं रही थी। बस मैं बेबस दर्द से छटपटाए जा रहा था। फिर कुछ देर के बाद मुझे ऐसा लगा जैसे मेरी आत्मा को मेरे शरीर से खींचा जा रहा हो। वो साया अब और भी भयानक लग रहा था। उसका मुंह धीरे धीरे खुल रहा था, जिसके अंदर सिर्फ अंधेरा ही अंधेरा था, जैसे वो कोई गहरा गड्ढा हो। दोस्तों, इससे पहले मुझे कुछ और होता कि तभी अचानक कुछ ऐसा हुआ जो उम्मीद के बाहर था। जैसे मेरी आत्मा उसके मुंह के करीब पहुंची तो फैक्ट्री में अचानक एक जोरदार धमाका हुआ। मशीनें खुद पे खुद जोर जोर से गड़गड़ाने लगी, और मेरे आसपास सफ़ेद रोशनी फैल गई, जिस वजह से वो शायद जोर से चीखता हुआ पीछे हट गया, जैसे उसे बहुत जोर का दर्द हुआ हो। उसकी चीखें इतनी डरावनी थी कि मेरी रूह कांप उठी। उसने मुझे घूर कर देखा और कहा, यह अभी ख़त्म नहीं हुआ है, मैं वापस आऊँगी। और फिर वो एक काले धुएं में बदलकर फिर से गायब हो गई। इतना सुनते मेरी आंखें भी उसी वक्त बंद हो गई, और जब मुझे होश आया तो मेरे आसपास कुछ गार्ड्स और मेरे 2 कर्मचारी साथी थे जो मेरे सामने खड़े थे। जब मैंने होश संभाला तो मेरा पूरा शरीर अब भी दर्द से करा रहा था। मेरी छाती पर गहरे नीले निशान थे, मानो किसी ने बहुत ही जोर से पीटा हो। पसीने में लथपथ मैं हांफते उठा और अपने साथियों से सारी बात कही, तो उन लोगों को मेरी बात पर विश्वास ही नहीं हुआ। मेरी बात सुनते मेरे साथी पहले तो मुझे घूरते रहे, फिर वो जोर जोर से हंसने लगे और कहने लगे कि तूने शायद कोई सपना देख लिया होगा, भूत वूत कुछ नहीं होते। अभी मेरे साथी यही सब बोल रहे थे कि तभी कोने में बैठा एक पुराना गार्ड रमेश धीरे से उठकर मेरी ओर आया, तो मैंने देखा कि उसका चेहरा सफ़ेद पड़ा हुआ था। उसकी आंखों में एक अजीब सा डर था, और उसकी आवाज़ भी कांप रही थी। और उसी कांपती आवाज़ में बोला, तूने उसे देखा? तभी मैंने हकलाते हुए बोला, हाँ हाँ, वही काला साया जिसकी लाल चमकती आंखें थी। तभी उस गार्ड ने एक गहरी सांस लेते हुए जो बताया, तो उसे सुनकर तो मेरी रूह तक हिल गई। दरअसल उसने बताया कि आज से कई साल पहले इस फैक्ट्री में एक महिला की रहस्यमय मौत हुई थी। उसका नाम अंगूरी था, और वो यहीं पर काम करती थी। वो बेहद ही मेहनती थी, मगर उसके साथ काम करने वाले उसे हंसी मजाक में छेड़ा करते थे। फिर एक दिन कुछ शरारती मजदूरों ने मजाक मजाक में उसे एक मशीन पर धक्का दे दिया। मशीन ने उसका आधा शरीर पीस कर रख दिया। अंगूरी दर्द से चिल्लाती रही, मगर कोई उसकी मदद करने नहीं आया।
और वो धीरे धीरे तड़प तड़प कर मर गई। तभी से हर साल कुछ लोगों ने एक काले साए को देखने की शिकायत की। कुछ ने कहा कि उन्होंने मशीनों को खुद पे खुद चलते देखा है, और कुछ ने तो ये भी बताया कि उन्होंने किसी को रात में चीखते हुए सुना है। जो लोग इस बारे में ज़्यादा तहकीकात करने की कोशिश करते हैं वो या तो बीमार पड़ जाते हैं या फिर हमेशा के लिए गायब हो जाते हैं। तभी रमेश गार्ड ने मेरे कंधे पर हाथ रखा और कहा, अगर तूने उसे देख लिया है तो वो तुझे इतनी आसानी से छोड़ने वाली नहीं है। वो तुझे वापस बुलाएगी, लेकिन तू उसकी इस आवाज़ पर कोई ध्यान मत देना, नहीं तो तू भी उसके जाल में फंस जाएगा। दोस्तों, उस दिन के बाद मैं कुछ दिनों तक बीमार रहा, लेकिन मैंने वहाँ से काम भी छोड़ दिया, क्योंकि अगर मैं वहाँ पर काम करता तो शायद वो अनहोनी मेरे साथ फिर दोबारा हो सकती थी। खैर दोस्तों, अभी तक तो सब ठीक ठाक है, लेकिन आगे का कुछ पता नहीं, क्योंकि मैं आज भी उस डर के साए में जी रहा हूँ। तो दोस्तों, इस कहानी में बस इतना ही। कहानी आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर दें। तो मैं आपका दोस्त राजकुमार जल्द ही मिलूंगा ऐसी एक और डरावनी भूतिया कहानी के साथ। तब तक के लिए बाय एंड टेक केयर।